شعرہ اعظم نقیب اہل سنت پردہ نشین خواتین حضرات، السلام علیکم۔ ہیلو، ہیلو، آواز کھولو، جہاں تک بڑھ سکے بڑھا دینا بابو۔ ہاں، السلام علیکم، خیریت سے ہیں آپ لوگ؟ ہیلو حضرات، یہ دیکھیے غالباً ہیلو پہلی بار ہیلو سرزمین بنارس میں حاضری کا شرف حاصل ہوا ہے۔ صبح کے 3 بج گئے جی، ہم لوگ 2017 میں آئے تھے، 2018 میں کھڑے ہوئے ہیں جی۔ اور یہ پہلی بار مشاعرہ دیکھیں کہ جو جو شعرا آئے تھے پڑھیں چل دیے، بس آخری ہم لوگ بیٹھے کھڑے ہوئے ہیں، پڑھیں گے ہم لوگ بھی اپنا راستہ دیکھ لیں گے۔ یہ پہلی بار مشاعرہ دیکھیں کہ جو پڑھیں راستہ لیں۔ ویسے ایک چیز سب سے اچھی یہ لگی، کیا کہیں کہ آپ لوگ سنتے بہت اچھے ہیں جی، آپ لوگوں کا جواب نہیں ہے ماشاء اللہ، بہت اچھے سامعین ہیں، بہت اچھا سنتے ہیں آپ لوگ، کچھ کہنے کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ وقت بہت کم ہے ہم لوگوں کے پاس بھی، بہت دور کا سفر کر کے آئے ہیں اور پھر سفر کرنا ہے یہاں سے وہاں تک جی۔ ہم لوگ سے 2-3 شعر سن لیجیے، بس 2-3 شعر پڑھیں گے، زیادہ نہیں۔ نہیں، پون گھنٹہ تب پڑھیں گے جب لوگ سنیں گے۔ سنیں گے اگر آپ حضرات نے ساتھ دے دیا تو انشاءاللہ پڑھیں گے تھوڑی دیر، ورنہ پھر وہ جگہ جہاں ہم لوگ بیٹھے ہوئے تھے وہاں جا کر بیٹھ جائیں گے۔ بہرحال ایک مرتبہ سب لوگ بلند آواز سے درود پاک پڑھ لیجیے۔ اللہم صلی اللہ سیدنا شفیعنا مولانا محمد باقر وسلم، صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ حضرات ماشاء اللہ بہت کچھ سوچ کر آئے تھے ہم لوگ کہ سنائیں گے آپ حضرات کو، بہرحال وقت بہت کم ہے، ایک مطلب اور کچھ شعر آپ حضرات کے سماعتوں کے حوالے کرنے جا رہے ہیں۔ یہاں سے وہاں تک جتنے لوگ بیٹھے ہیں ذرا بلند آواز سے، بلند آواز سے درود پاک پڑھ لیں۔ اللہم صلی علی سیدنا و شفینا سیدنا شفینا مولانا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ دونوں مائک کا بیلنس برابر رکھنا ہے جی بھائی، کم بیسی مت کرنا، جو ہے سیٹنگ کر کے چھوڑ دو۔ مطلب حاضر کر رہا ہوں، سماعت فرمائیں، ایک بار لہک کے کہہ دیں سبحان اللہ جی۔ ابھی تک آپ لوگ تھکے نہیں ہیں ماشاء اللہ، بیداری ہے آپ لوگوں میں، ایک بار لہک کے کہہ دیں ادھر والے محبت سے سبحان اللہ، اور اہل اسٹیج سے خاص توجہ چاہوں گا۔ پڑھیں ہم لوگ، کیا کہیں گے ماشاء اللہ۔ لے کے رضا کا نام، سنیں کہ لے کے رضا کا نام، بات ہے کہ لے کے رضا کا نام ترانا شروع کیا، لے کے رضا کا نام ترانا شروع کیا، لے کے رضا کا نام ترانا شروع کیا، کہ لے کے رضا کا نام ترانا شروع کیا، لے کے رضا کا نام ترانا شروع کیا، نجدی وہابیوں کو بھگانا شروع کیا، نجدی وہابیوں کو بھگانا شروع کیا۔ واہ واہ واہ، زندہ باد، بہت اچھا، کیا کہنے ماشاء اللہ۔ اے کیا کہنا، میرا علاقہ بہت بڑھیا ہے بھائی، بہت اچھا سن رہے ہیں آپ لوگ، میرا علاقہ واقعی بہت اچھا سن رہا ہے، بہت اچھا آپ لوگ سن رہے ہیں۔ تو نیا بھائی آپ کا کیا خیال ہے کہ میرا علاقہ کمزور ہے کیا؟ آپ کو پتا نہیں ہے کہ ڈائنا بازو جو ہوتا ہے ہمیشہ مضبوط ہوتا ہے، محبت سے کہہ دیں سبحان اللہ،
देखिए आप लोग बिल्कुल तैयार रहे, शेर पहुंचा जरा एक मतलब आपने नबी के नाम पे पूरा मजमा बोले सुभान अल्लाह। सुने के अल्लाह का कलाम सुनाने रसूल को, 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 सुनाने रसूल को, सुनाने रसूल को, हर जिब्राइल ने आना शुरू किया, हर रोज जिब्राइल ने आना शुरू किया। सब लोग नारे का मुकम्मल जवाब दीजिए, बहुत अच्छा नारा लगा रहे हैं। जिंदाबाद, अल्लाह सलामत रखे नायाब ओ मंजर साहब, बहुत अच्छा बहुत अच्छा भाई। जिंदाबाद जिंदाबाद, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। क्या कहने माशाल्लाह, जवाब नहीं है, ऐसा मजमा कभी कभी मिलता है। और सुनने सुनाने का जो आप लोगों का माहौल है माशाल्लाह बहुत अच्छा है। नकीब आदम हिंदुस्तान तशरीफ रखते हैं, एक शेर मैं पढ़ने जा रहा हूँ, हम लोग एक शेर आप तक पहुँचाने जा रहे हैं जी। अगर टनाटन होंगे तो आप तक पहुँच जाएगा ये शेर। तैयार है, पढ़ दिया जाए तो मोहब्बत से बोल दीजिए सुभान अल्लाह। घर उसके आ सके न बला नजद की कभी, के घर उसके आ सके न बला नजद की कभी, घर उसके आ सके न बला नजद की कभी, बला नजद की कभी, बला नजद की कभी, जिसने रजा के शहर में जाना शुरू किया, जिसने रजा के शहर में जाना शुरू किया। क्या कहने माशाल्लाह, बैठ जाइए मेंबर नूर पे, अपने माथे की निगाहों से जियारत फरमाएं आप हजरात, और अपने आंखों की रोशनी में इजाफा फरमाएं। जरा एक मरतबा झूम के पूरा मजमा बोल दे सुभान अल्लाह। पढ़े हम लोग हजरत के कदमों की बरकत का बोसा लेते हैं, मतलब पहुंच रहा है समात फरमाए। हाँ खामोश रहिए आप लोग, खामोश, जरा सा खामोश हो जाएं, हम लोगों को पढ़ने दीजिए। हाँ जहां जगह मिल रही है वहां बैठ जाएं, बस बैठ जाओ भाई बैठ जाओ, ज्यादा हंगामा नहीं करें, जलसा खराब हो जाएगा। एक बार दोनों हाथों उठाकर कह दे या रसूल अल्लाह। पढ़े हम लोग समाप्त कर ले, जरा एक मतलब और प्यार से बोल दे सुभान अल्लाह। कि मेरे दिल में हुब अहमा, मेरे दिल में हुब अहमा, मेरे दिल में हुब अहमा, मेरे लब पे या नबी है, क्या हो गया? हो जाएगा, काम हो जाएगा, आप लोग बस इधर ध्यान देगा, हम लोगों को पढ़ने दीजिए आप, वो काम वो लोग कर लेंगे कमेटी वाले, ठीक है। मेरे दिल में हुब्बे अहमा, अरे
मेरा दो जहां है रोशन, मेरा दो जहां है रोशन, मेरे पास क्या कमी है। मेरा दो जहां है रोशन, मेरे पास क्या कमी है। यहां से शेर पहुंच रहा है, समाप्त करते जाएं आप। सुने अच्छा लग रहा है भाई, जरा प्यार से बोल दे सुभान अल्लाह। समाप्त करें कि काबे की छत पे चढ़कर चढ़कर के काबे की छत पे चढ़कर काबे का जो है काबा वो तो मेरा नबी है। काबे का जो है काबा वो तो मेरा नबी है। यहाँ से अगला शेर आप रात के समातों के हवाले, माशाल्लाह समात कर ले दुआओं के साथ। अरे भाई, काबे का जो है काबा बात है वो तो मेरा नबी है। ए गर्दिशे जमाना भाई, सुभान अल्लाह, जमाना दीवाना दीवाना, मैं रजा का हूँ दीवाना, मेरा पीर अजहरी है। मैं रजा का हूँ दीवाना, बहुत अच्छा बहुत अच्छा, वाह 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 वाह। माइक कैसा बजा रहा है? हेलो, देखिए सरकार का हुक्म हो रहा है, दोबारा ये शेर आप हजरात के समातों के हवाले, जरा आप हजरात भी मोहब्बत से बोल दें सुभान अल्लाह। समात कर लें इसे। ए गर्दिशे ज़माना चल रास्ते से हट जा, चल रास्ते से हट जा। मैं रजा कहूँ दीवाना दीवाना, मैं रजा कहूँ दीवाना, मेरा पीर अजहरी है। मैं रजा कहूँ दीवाना, मेरा पीर अजहरी है। जिंदाबाद जिंदाबाद, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, वाह वाह वाह। नवाज जिंदाबाद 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 भाई, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। ताजुश शरिया ताजुश शरिया, माशाल्लाह क्या बात है, ताजुश शरिया ताजुश शरिया, जिंदाबाद जिंदाबाद। सरकार मसौली का फैजान जारी हो रहा है और सरकार गुलजार मिल्लत तशरीफ रखते हैं। एक शेर हजरत के कदमों की बरकत का बोसा लेते हैं, आप हजरात के समातों के हवाले हम लोग करने जा रहे हैं। बहुत अच्छा शेर इस कलाम का, समात कर ले जरा एक मरतबा सरकार आला हजरत के नाम पे बोल दें सुभान अल्लाह। समात कर ले कि क्या है मकाम में सैयद, सैयद क्या है जहान वाले।
हर कांधा रजा का है और कांधा रजा का है और सैयद की पालकी है कांधा रजा का है और सैयद की पालकी है। जहां हम लोग पहुंचते हैं नेट का दौर है, कलाम पहले पहुंच जाता है। कोशिश ये होती क्या है कि कुछ ताज़ा कलाम आप हज़रात के समातों के हवाले कर दिया जाए, लेकिन ऐसा हो नहीं पाता। बहरहाल मैं इस कलाम के बहुत सारे शेर हैं, लेकिन उन तमाम अशआर को यहाँ मुलतवी करते हुए एक मतला और कुछ शेर और आप हज़रात के समातों के हवाले करने जा रहे हैं। बहुत अच्छा कलाम और सरकार गुलज़ारे मिल्लत तशरीफ़ फरमा है। मैं चाहता हूँ बिल्कुल ताज़ा कलाम आप हज़रात के समातों के हवाले कर दिया जाए। यहाँ से वहाँ तक जितने लोग बैठे हैं जरा बुलंद आवाज़ से दरूद पाक पढ़ लें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना व शफीना व मौलाना मुहम्मदिन व आलिहि व सहबिहि अजमईन सल्लल्लाहु अलैहि सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम। पूरा मजमा जी लगा के बुलंद आवाज़ से दरूद पाक। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना व शफीना व मौलाना मुहम्मदिन व आलिहि व सहबिहि सलातुम व सलाम अलैक या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम। मतलब आप हज़रात के समातों के हवाले होने जा रहा है, समात कर लें। ये बात हकीकत है, क्या बात है, ये बात हकीकत है, दिन रात मसौली में। क्या बात है भाई, अभी भी बहुत सारे लोग खामोश हैं, जरा पूरा मजमा जी लगा के बोले सुभान अल्लाह। ये बात हकीकत है, दिन रात मसौली में, ये बात हकीकत है, भाई जिंदाबाद, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। अरे क्या कहने माशा अल्लाह सलामत रखे। बहुत अच्छा नारा हमारे दोस्तों ने लगाया। यहाँ से शेर आप हज़रात के समातों के हवाले समात कर ले। जरा एक मतलब और प्यार से बोल दें सुभान अल्लाह। अरे भाई बोल दीजिए सुभान अल्लाह, समात करें शेर। वो दर दर सैयद है, सुन लो ऐ तबीबो तुम। वो दर दर सैयद है, सुन लो ऐ तबीबो तुम। वो दर दर सैयद है, सुन लो ऐ तबीबो तुम। बनते हैं बिगड़े हुए बनते हैं, हालात मसौली में बिगड़े हुए बनते हैं। और ये भी शेर अल्लाह सुभान अल्लाह भाई जिंदाबाद जिंदाबाद। पूरा मजमा नारे का जवाब दे। क्या कह रहा है, ये भी खूबसूरत शेर। मैं मिंबरे नूर पे मौजूद तमामी उलमाए किराम की दुआओं की उंगलियों को थामते हुए मैं देखना चाहता हूँ कि इस शेर को आप लोग किस अंदाज से सुनना चाहते हैं। एक बार लाइक के कह दे सुभान अल्लाह।
कि सरकार मसौली जब बनते हैं हसी दूल्हा, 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 आती है फरिश्तों की, आती है फरिश्तों की बारात मसौली में, आती है फरिश्तों की। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, क्या कहने, फिर से पढ़ दिया जाए, क्या कहने, माशाल्लाह, एक बार लाइक के कहते सुभान अल्लाह, जिंदाबाद, बहुत अच्छा शेर है, फिर से पढ़ने का हुक्म हो रहा है, जरा आप लोग भी प्यार से बोल दें सुभान अल्लाह। सरकार मसौली जब बनते हैं हसी दूल्हा, सरकार मसौली जब बनते हैं हसी दूल्हा, सरकार मसौली जब बनते हैं हसी दूल्हा, आती है फरिश्तों की, आती है फरिश्तों की बारात मसौली में, आती है फरिश्तों की। जिंदाबाद, जिंदाबाद, क्या कहने माशाल्लाह, एक और बहुत अच्छा शेर, हजरत तशरीफ फरमा है, आप हजरात के समातों के हवाले करने जा रहे हैं, इस कलाम का बहुत ही खूबसूरत शेर आप हजरात के समातों के हवाले होने जा रहा है, जरा पूरा मजमा जी लगा के बोल दें सुभान अल्लाह, पूरा मजमा प्यार से बोल दें, सुने, रुकने नहीं दीजिएगा ऐ कुत्ते मसौली तुम, बिलखसूस हमारे हाजी नसीम साहब और उनके तमामी रफका के हवाले से समाप्त कर लें, रुकने नहीं दीजिएगा ऐ कुत्ते मसौली तुम, रुकने नहीं दीजिएगा ऐ कुत्ते मसौली तुम, रुकने नहीं दीजिएगा ए कुत्ते मसौली तुम, रुकने नहीं दीजिएगा ए कुत्ते मसौली तुम, गुस्ताखे बरेली को, गुस्ताखे बरेली को, एक बरेली को, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, और सुभान अल्लाह, जिंदाबाद, जिंदाबाद, क्या कहने माशाल्लाह, सुभान अल्लाह। हजरात ये भी शेर चलते चलाते आप हजरात के समातों के हवाले समात कर ले दुआओं के साथ, सरकार मसौली का रुतबा है बहुत आला, सरकार मसौली का रुतबा है बहुत आला, सरकार मसौली का रुतबा है बहुत आला, करते हैं कदम बोसी, करते है कदम बोसी जिन्नात मसौली में, करते है कदम बोसी। अब
मैं चाहता हूँ कि मशहूर जमाना जो कलाम हम लोग पढ़ते हैं, अगर इजाजत हो तो चंद शेर पढ़ दें हम लोग। आप लोग सुनना चाहते हैं? तो लाइक के कह रहे सुभान अल्लाह माशाल्लाह। भाई माइक कम बेसी मत करो यार, एक जगह पे करके छोड़ दिए भाई जान। एक बार दोनों हाथ उठाकर कह दे या रसूल अल्लाह, जोर से कह दे या हुसैन। मतलब आप हजरात के समातों के हवाले बिल्कुल तेजी के साथ एक मतलब और दो तीन शेर माशाल्लाह समात कर लें, फिर उसके बाद हम लोग अपनी जगह पे जा रहे हैं। मतलब समात कर ले दोनों के साथ जी अताओ। जब आ गए हुसैन के, क्या बात है क्या बात है। जब आ गए हुसैन के, जब आ गए हुसैन के नाना जमीन पर। सुने सरकार के आमद का मतलब। जब आ गए हुसैन के नाना जमीन पर, जब आ गए हुसैन के नाना जमीन पर, मस्ती में झूमने लगा, मस्ती में झूमने लगा, मस्ती में झूमने लगा काबा जमीन पर। जब आ गए शेर आप रात के समातों के हवाले तेजी के साथ शेर समाप्त कर ले। तीरों तबर से छलनी बदन फिर भी देखिए, तीरों तबर से छलनी बदन फिर भी देखिए, तीरों तबर से छलनी बदन फिर भी देखिए, मेरे हुसैन कर गए, मेरे हुसैन कर गए सजदा जमीन पर, मेरे हुसैन कर गए सजदा जमीन पर। क्या कहने माशाल्लाह, बहुत बहुत शुक्रिया आप हजरात का। पढ़ दिया जाए एक शेर और, पढ़ दें समाप्त कर लें, जरा प्यार से बोल दें सुभान अल्लाह। थके तो नहीं आप लोग, पढ़ दें हम समाप्त कर लें। ऊंचा है और ऊंचा रहेगा जहान में, अब जिसे सरकार आला हजरत से मोहब्बत होगी वही बोलेगा सुभान अल्लाह। समाप्त कर लें। ऊंचा है और ऊंचा रहेगा जहान में, अहमद रजा का दोस्तो, अजी अहमद रजा का दोस्तो, अहमद रजा का दोस्तो झंडा जमीन पर, अहमद रजा का दोस्तो। थक गए क्या आप लोग? लग के कह दे सुभान अल्लाह। बिल्कुल आखिरी शेर तारीख के हवाले से पेश कर रहा हूँ, समाज फरमाए आखिरी शेर समाज कर लें दुआओं के साथ। बूजहल उत्पा शैबा मरेंगे यही पे कल, सुने बिल्कुल तारीख के हवाले से। बूजहल उत्पा शैबा मरेंगे यही पे कल, आका ने खुद
خود بنا دیا جی آقا نے خود بنا دیا آقا نے خود بنا دیا نقشہ زمین پر آقا نے خود بنا دیا زندہ باد زندہ باد سبحان اللہ سبحان اللہ بابا سبحان اللہ سبحان اللہ کیا کہنے ماشاءاللہ حضرات وقت بہت ہو چکا ہے بس کمیٹی والے کے حوالے ایک مطلب کچھ شعر پڑھ کے بس اپنی جگہ لے لیں گے محبت سے کہہ دے سبحان اللہ جو دل سے شہدی کی آمد پہ جشن منانے والے جو دل سے شہدی کی آمد پہ جشن منانے والے ہیں جو دل سے شہدی کی آمد پہ جشن منانے والے ہیں جو دل سے شہدی کی آمد ارے ایک دن وہ مدینہ جائیں گے جی ایک دن وہ مدینہ جائیں گے سرکار بلانے والے ہیں ایک دن وہ مدینہ جائیں گے سرکار بلانے والے ہیں شیر پہنچ رہا ہے تیزی کے ساتھ سماعت کر دن دو شنبہ تھا وقت صبح سرکار کی آمد مرحبا پورا مجمع جھوم کے بول دیں سبحان اللہ دن دو شنبہ تھا وقت صبح جبریل امی جبریل امی کعبے کی چھت پر جھنڈا لگانے والے ہیں جبریل امی کعبے کی چھت پر جھنڈا لگانے والے ہیں اور ایک شعر اور تاریخ کے حوالے سے بہت خوبصورت شعر اس کلام کا آپ حضرات کے سماعتوں کے حوالے سماعت کریں یہ اونٹنی بولی لوگوں سے رفتار کو میری مت دیکھو پیار سے بول دیجئے سنیں یہ اونٹنی بولی لوگوں سے رفتار کو میری مت دیکھو رفتار کو میری مت دیکھو جو پشت پہ میری بیٹھے ہیں آج جو پشت پہ میری بیٹھے ہیں وہ مجھ کو چلانے والے ہیں جو پشت پہ میری بیٹھے مجھ کو چلانے والے ہیں تم شوق سے کوا کھاتے رہو جی جو کوا کھاتا ہو وہ نہیں بولے گا اور جو غوث پاک کا نام سے مرغا کھاتے ہیں وہ لوگ بولیں گے
तुम शौक से कौवा खाते रहो, देव बंदर नदवा जाते रहो। सुने भाई सुने, शेर सुने। तुम शौक से कौवा खाते रहो, हम गौसे पाक के आशिक हैं, हम गौसे पाक के आशिक हैं, हम मुर्गा खाने वाले हैं, हम गौसे पाक के आशिक हैं, हम मुर्गा खाने वाले हैं, हम गौसे पाक के आशिक हैं, हम मुर्गा खाने वाले। अरे भाई साहब हेलो, क्यों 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 बैठ जाओ, टेंशन दे रो, पीरे तरीकत रह बरे राहे शरीयत, औलादे गौसे आजम नवासाए रसूल हुजूर सैयद शाह गुलजार इस्माइल वास्ती कादरी मद्दज़िल्लाह उल आली सज्जादा नशीन आस्थाना आलिया मसौली शरीफ बाराबंकी लखनऊ वाफ की आमद हम और आप हजरत के चेहरे का दीदार फरमा रखे हैं, लिहाजा मेरा जहन आप इस तरीके से ना करें कि जिस तरीके से आपने चहलकदमी शुरू कर दी है। आप अपनी किस्मत पे नाज करें कि हजरत के कदम आपके दयारे मोहब्बत सरजमीन बनारस में आए और आप हजरत के चेहरे का दीदार कर रहे हैं। हजरत को ढूंढने के लिए आंखें तरसती हैं, लेकिन इमरान का जुमला नोट कर लें, मैं चाहता हूं कि सारा मजमा हजरत का चेहरा देखे और देखने के बाद में दोनों हाथों को परचम बनाए, परचम बनाने के बाद में पुकारे या रसूल अल्लाह। अभी नहीं जो आपकी इब्तिदा 12 बजे थी वो औरंगाना चाहिए, बनारस वाले थकते नहीं है, अगर आप थक गए तो मैं टेंशन लेने में आ जाऊंगा, आपको टेंशन दे के चला जाऊंगा। मैं चाहता हूं कि जैसे आप 12 बजे बोल रहे थे तो वैसा ही बोलना चाहिए, मुझे उम्मीद है कि आपके हाथ कमजोर नहीं, आपकी सांस कमजोर नहीं, आपकी आवाज कमजोर नहीं, आपके सामने जो है कसम खुदा की औलाद गौसे आजम का चेहरा है, हाथों में ताकत दोबारा होना चाहिए और मुझे उम्मीद है ताकत बढ़ रही है आपके हाथ की, हाथों को परचम रहा है, ताकत बढ़ रही है, बोले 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 या रसूल अल्लाह, और मोहब्बत से बोले या रसूल अल्लाह। अली के नूरे नजर नूरे ऐन बैठे हैं, ओ बाबा हेलो, दुआ लेके जा, दामन खाली हो गया, फिर बात मत कहना क्या हुआ। अली अली के नाम पे बोले सुभान अल्लाह, हाथ उठा के बोले सुभान अल्लाह। अली के नूरे नजर नूरे ऐन बैठे हैं, फातिमा जहरा के दिल के चैन बैठे हैं। आवाज उठाए बोले बोले या रसूल अल्लाह। अली के नूरे नजर नूरे आयन बैठे हैं, फातिमा सहरा के दिल के चैन बैठे हैं, और उन्हें खबर थी कि नाना गिरा नहीं सकते, उन्हें खबर थी कि नाना गिरा नहीं सकते। अरे तभी तो पूछते नबी पे जाकर हुसैन बैठे हैं, तभी तो पुश्ते नबी पे जाकर हुसैन बैठे हैं। उन्हें खबर थी के नाना गिरा नहीं सकते, तभी तो पुश्ते नबी पे जाकर हुसैन बैठे हैं। आप हजरात अपनी निगाहों को इसी तरीके से रखें, दिल
अपना मदीने में रखे, आके सैयद गुलजारे मिल्लत पे रखे और जो है सबाबे दायरान हासिल करते चले जाए। और मुझे उम्मीद है हजरत दुआ फरमाएंगे, सलातो व सलाम होगा, उसके बाद में हमारा और आपका जाना होगा। लिहाजा हजरत आखिरी शायर आपके दरमियान मौजूद है, मैं चाहता हूँ देरी ना करके, वक्त इजाजत नहीं देता है, बहुत टाइम भी हो चुका, आइए बिला ताखीर इमरान आवाज देता है शायर अहले सुन्नत शाहकार तरन्नुम तूती चमनिस्तान बुलबुले बागे मदीना अंधली पे गुलशन रिसालत मोहतरम जनाब शोएब रजा छासी, वो आ रहे हैं, कोई टेंशन की बात नहीं है, गुस्ताखो रसूल को लगा देंगे फांसी। आइए इस्तकबाल कर ले मोहब्बत के साथ में, बोले ना।